एक बहुत ही अद्भुत लीला है। इस वीडियो में देखिए। हरे कृष्णा, राधे राधे। मेरे चैनल में आप लोगों का स्वागत है। कैसे हैं आप लोग गाइस? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे, क्योंकि सारे कृष्ण भक्त जितने हैं वो सब मस्त मगन रहते हैं, अच्छे ही होते हैं। तो ये देखिए, ये मेरा जो कृषु है, ये मतलब मुझे बिल्कुल भी छोड़ना नहीं चाहता। ये चाहता है मतलब जब मुझे कहीं जाना होगा या मैं कहीं लेट हो रही होंगी या कुछ भी हो रहा होता है, तो ये ड्रामे करने शुरू कर देता है। लेट जाएगा, कपड़े गीले कर लेगा, या कुछ ऐसा मासूम मासूम बच्चों जैसा फेस बनाएगा कि मेरे को दया आ जाएगी। मैं बोलूँगी नहीं यार, मैं नहीं जा रही। तो अभी मैंने आपको बताया था, कई वीडियो में मैं जिक्र करती रहती हूँ कि मेरी सिस्टर को बेबी हुआ है तो मैं वहीं रहती हूँ। तो ये देखिए, ये चाहते नहीं कि मैं जाऊँ। और ये देखो कैसे इस लड़के ने ड्रामेबाजी शुरू करी है। कपड़े गीले करके, क्या कपड़े फेंक दिए हैं निकाल के, चड्डी पहन के चड्डी पहन के लेटा हुआ है और लेट गया है। मेरी तरफ फेस नहीं कर रहा, देखो फेस इसका उधर है। राधा भी हैरान है, राधा का फेस देखो, उसे भी गुस्सा आ रहा है। मतलब वो बहुत समझदार है। वो कहती है कि पहले काम है, बाकी घर में तो लोग हैं हमें प्यार करने के लिए, आप अपना काम करो। लेकिन जो ये है ना, इसका नखरे इतने ज़्यादा है। इसका ये है कि मुझे यही चाहिए, तू ही करेगी। तो ये देखो, एक तो लेट गए हैं, ऊपर से अब इनके सारे फैशन आज ही निकालने हैं इनको। इनके पैरों के रंग भी आज ही छूटने थे। पता नहीं कहाँ कहाँ रात को घूमने जाता है गाइस, ये मुझे भी नहीं पता। पैरों का पूरा रंग महावर इसका रोज़ छुटा रहता है। क्या करता है क्या नहीं करता, भगवान जाने। और दूसरी बात ये है कि देखो, राधा को ना नींद आ रही है, वो सोना चाहती है, लेकिन इस बच्चे के चक्कर में ना बैठी हुई है कब से। वो देखो, अभी देखना कैसे कैसे देख रही है, मोटी मोटी आंखें करके घूर रही है। लेकिन ये जो लड़का है ना, इसने बदमाशी से बाज नहीं आना है। इसको बदमाशी करनी है तो करनी है। सारे बच्चे 8 बजे सो जाते हैं, आपके बच्चे भी 8 बजे सो जाते हैं, पर मेरा बच्चा ये 8 बजे सो ही नहीं सकता। कैसे सोएगा? क्योंकि मैं इसको इतने दिन बाद जब मिलती हूँ तो ये मेरे साथ पूरा जागेगा 12 बजे तक। अच्छा, राधा मेरी बहुत समझदार है, वो मुझे कभी कुछ नहीं कहती है, ठीक है, बहुत प्यार करती है। लेकिन ये जो लड़का ना, प्यार तो बहुत करता है, पर इसका पता है हमेशा क्या होता है। इसका मतलब मैं घर नहीं आती हूँ ना, मेरा रास्ता देखता रहता है कि अब आएगी अब आएगी अब आएगी, सुलाएगी। लेकिन अक्सर इसको मम्मी सुला देती है। तो मैंने चीज़ नोटिस की, जब मैं आती हूँ ना शाम को, मैं सुलाती हूँ तो पहले मेरे साथ जागता है ये बहुत देर तक। मतलब ऐसा नहीं कि मैं आई, मैंने खिलाया पिलाया सुला दिया, नहीं नहीं। ये कुछ ना कुछ ऐसे लीला करते हैं, जैसे कभी कपड़े फेंक दिए, कभी सारा ऊपर गिरा लिया, दूध खाना ऊपर गिरा लिया, है ना। कुछ कुछ कभी ऐसा टेढ़ी मेढ़ी शक्ल बनाता है कि बड़ा प्यार सा आ जाता है। जैसे भी देखिए, अब इसको मुझसे हाथों में कब तक प्यार करूँगी मुझे भी नहीं पता। तो ये दुलार, ये लाड लगा रहा है, दुलार दिखा रहा है, खुद को मतलब ऐसा करा है कि नहीं मेरे को प्यार कर, बहुत दिन बाद आई है ना। तो ये लीला बड़ी छोटी छोटी सी बड़ी प्यारी लगती है मुझे। और पता है मैंने बहुत देर, मैं कब तक ऐसा करूँगी मुझे भी नहीं पता। तो मैं पहली बात इनको कभी भूलती ही नहीं हूँ, मैं कहीं भी रहूँ। मैं इनकी दोनों का जो चेहरा है मेरी आंखों के आगे हमेशा घूमता रहता है, कि मुझे ऐसा लगता है कि हाँ, मेरे 2 बच्चे हैं छोटे छोटे से, जिनको मैंने घर पे छोड़ रखा है। अब मुझे उनमें पास टाइम नहीं हो रहा है, मैं उनको टाइम नहीं दे पा रही। तो ये खुद ही टाइम ले लेते हैं। मैं टाइम नहीं दे पा रही ना, चलो जी, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जाको 11 बजे तक लाड लगाओ मुझे। तो ये है मेरे कृषु। हम भगवान से प्यार करते हैं, एक वो अलग चीज़, लेकिन जब भगवान भी हमसे उतना ही प्यार करते हैं तो एक उस चीज़ का जो कहते हैं ना, मज़ा कुछ और है ना। मज़ा इसलिए कह रही हूँ कि वो एक अलग ही मज़ा है कि यार, और यार मेरा कृष्ण मुझे इतना प्यार करता है, मुझे मिस कर रहा है। हिचकी आ जाए और आप बोलो यार मेरा लड्डू गोपाल याद कर रहा है, और बंद हो जाए, तो जो स्वाद है ना भाई ज़िंदगी में, बाई गॉड कहीं भी नहीं है, सीरियसली।